Hi, good morning dear children. I hope you all are well and you are studying very nicely. But the main thing I wanted to tell you this time, or something different thing I would like to state, that you are in the base of standard 8th and 9th and 10th. Ab gradually 2 hi saal bache hai ki aap 10th standard mein jaane wale. So being in 8th standard, I want you to know the essence of our language, English language, is too difficult, and we come across so many difficult words, and in this lesson also we are having so many difficult words that you have to learn. और जैसे जैसे हम लोग पढ़ते हैं, we are not by hearting it. With the lesson we are understanding the meaning, और वो meaning हमारे mind में fit हो जाता है. Forever in our life, never to forget, and we try to acquire more and more language, words. The way to speak, the way to pronounce, the spellings, how we spell it out. तो ये किसकी मदद से होता है? You have to read lots of newspaper, magazines, reading material. And whenever any teacher teaches you any subject, you're supposed to read the lessons thrice. पहले slowly जाओ, फिर एक medium speed में, फिर fast reading. So when you go across reading all the lessons and each and every word, you come to know. It's not just by hearting the answers. You need not by heart. Then you can write everything on your own. You saw why I'm not giving you question and answers? I'm giving you the summary. Why? Because if you get any answer from the book itself, you should be able to solve it in your own words. And that is, you learn how to write in proper English, proper grammar you will be using. You will be using your own ideas, your own words, and that is important. Is it possible for you to remember so many subjects, so many lessons and by heart it? No. Start writing things on your own and that will be better. And it will save lots of time and you can gather lots of knowledge. Now, let's start this lesson. That is lesson number 5 and that is the summit within. Within, it is inside us. Now, it's a comparison in this lesson between the two. One is summit, that is the top of Mount Everest. And another summit is something deep within us that we have. It is a nice comparison is given in this lesson. So when we go through the lesson, we'll understand. That is the emotional quality and one is the physical quality. And it is written by Major S.P.S. Ahluwalia. It's about his own experience. He was a member. वो एक member थे. उनकी first successful यानी उनकी जीत होती है. इंडियन एक्सपीडिशन यानी एक हम लोग को लंबी जर्नी में जाना है स्पेशल पर्पस के लिए, कोई काम के लिए. जब हम लोग दूर तक जाते हैं, जैसे इन्होंने डिसाइड किया हम लोग को माउंट एवरेस्ट क्लाइम. एट वॉज इन द ईयर 1965 वो सक्सेसफुल भी हुए थे. हाउ डिड यू फील व्हेन यू स्टूड ऑन द हाईएस्ट पॉइंट इन द वर्ल्ड? कैन यू इमेजिन, जब आपको जो चाहिए वो आप अचीव कर लेते हो तो आपको कितना ग्रेट फीलिंग होती है? आपको अच्छा लगता है कि वी अचीव्ड समथिंग. लेट अस हियर हिज स्टोरी इन हिज ओन वर्ड्स. अभी उनका जो एक्सपीरियंस है हम शेयर करेंगे. ये लेसन जब हम लोग पढ़ेंगे तो इट्स जस्ट नॉट अ लेसन, इट्स एन एक्सपीरियंस. एंड यू विल फाइंड योर सेल्फ कि तुमको भी ऐसा महसूस होगा कि तुम भी वहीं पर हो. एंड इट्स नीडेड बिकॉज यू विल गेट द फील ऑफ द लेसन व्हेन यू रियली इमेजिन योर सेल्फ कि आप उनके साथ ही हो. नाउ इज दिस स्टोरी अबाउट क्लाइंबिंग द समिट एंड देन The more difficult task of climbing the summit within दो है. एक अंदर की जंग है, that is inside us, जो अपने emotional है, और एक चीज़, दोनों चीज़ difficult है. अपने आप से लड़ना भी difficult है, अपने आप को बेहतर बनाना, हर एक चीज़ से ऊपर आना है. जैसे किससे कंपेयर किया, जैसे हम लोग माउंटेन टॉप पे चढ़ते हैं तो हम लोग ने सबसे बड़ी चीज़ अचीव कर ली, सबसे बड़ा माउंटेन अचीव कर लिया. ऐसे हमारे लाइफ के स्ट्रगल में भी हमको आगे कैसे आना है, अच्छा इंसान कैसे बनना है, लोगों की मदद कैसे करेंगे, हम खुद की मदद कैसे करेंगे, एक अच्छे बेस्ट इंसान बनेंगे और कुछ बन के दिखाएंगे हम लोग अपने लाइफ में. तो दैट इज़ द स्ट्रगल विद इन अस. और हमको ऊंचाई में पहुँचना है, इसके लिए समिट विद इन अस, अपने अंदर का. नाउ लेट्स स्टार्ट विद द लेसन इटसेल्फ एंड द एक्सपीरियंस वी विल शेयर नाउ. So now we are starting the lesson, children, and so now I expect you to pay attention of all the emotions which surge. That is the meaning of the surge is intense feeling. अपने अंदर की एक अच्छी सी feeling होती है.
through me as I stood on the summit of Everest. अब मेरे अंदर इमोशंस इतने सारे हो गए थे कि मैंने जो भी चाहा था, मुझे जो भी चाहिए था वो मुझे मिल चुका है, मैं टॉप पे पहुंच चुका हूँ. एंड इट्स नॉट ईजी टू रीच एनी वेयर, इट्स टू डिफिकल्ट अ टास्क. लुकिंग ओवर माइल्स ऑफ पेनोरमा का अगेन व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ पेनोरमा. पेनोरमा का मतलब होता है बहुत दूर दूर की बड़ी बड़ी जगह हम लोग देखते हैं. ऊपर माउंटेन टॉप के पास पहुंचने के बाद हम लोग व्यू करते हैं बड़ी बड़ी जगह. बिलो अस जब हम लोग ऊपर से नीचे देखते हैं, द डोमिनेंट वन आई थिंक वॉज ह्यूमिलिटी. डोमिनेंट वन यानि हमारे अंदर जो मेन थिंग था, पावरफुल थिंग मेरे अंदर थी, वो थी ह्यूमिलिटी. नाउ व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ ह्यूमिलिटी. ह्यूमिलिटी का मतलब होता है कि हम लोग बहुत कुछ अचीव करने के बाद अपने आप को ग्रेट फील नहीं करते हैं. वी आर सपोज टू बी मॉडेस्ट. हम ये नहीं बोलेंगे कि हाँ हमने बहुत बड़ा काम किया, मैं ये कर सकता हूँ. बहुत लोगों को ऐसी आदत होती है बोलने की, ऐसे बिल्कुल भी नहीं. इतना बड़ा काम अचीव करने के बाद भी उनके अंदर वो फीलिंग नहीं थी कि आई एम समथिंग स्पेशल. द फिज़िकल इन मी सीम टू से थैंक गॉड इट्स ऑल ओवर. और अंदर से भगवान को प्रार्थना करते, अच्छा हुआ सब कुछ ख़त्म हो गया. द फिज़िकल इन मी से थैंक यू गॉड इट्स ऑल ओवर, यानि बाहरी वाला थक गए थे वो और अल्टीमेटली वो पहुँच चुके थे, वो फिज़िकल सेल्फ है. हाउएवर इंस्टेड ऑफ बींग जूबलिएंट, यानि जूबलिएंट खुश होने के बाद, देर वॉज अ टिंच ऑफ सैडनेस. अभी थोड़ा सा दुख था उनके दिल के अंदर. कौन सा दुख था? वॉज इट बिकॉज आई हैड ऑलरेडी डन द अल्टीमेट. अल्टीमेट यानी उनको जो अचीव करना था उन्होंने आखिर में वो कर लिया, वो चढ़ चुके थे इन क्लाइंबिंग, एंड देर वॉज नथिंग हायर टू क्लाइंब, एंड ऑल रोड्स हियर आफ्टर लेट डाउन. अभी जो उनको अचीव करना था सबसे ऊंची वाली चीज़ ले ली, अब जो भी होगा उनके लिए सारे लेवल में लो चीज़ होगी. तो अब उन्होंने सोचा मेरी जंग तो पूरी हो गई, अब आगे मेरे लिए क्या इंटरेस्टिंग है, अब जो भी रहेगा उससे कम इम्पोर्टेंस वाला रहेगा. बाय क्लाइंबिंग द समिट ऑफ एवरेस्ट यू आर ओवरवेल्म्ड. अद्भुत फीलिंग आती है आपके अंदर बाय अ डीप सेंस ऑफ जॉय एंड थैंकफुलनेस. आपको लगता है अरे वाह थैंक गॉड मैं और खुशी के मैं वहाँ पर पहुँच गया. इट इज़ अ जॉय विच लास्ट अ लाइफ टाइम. और ये कैसी खुशी है, जिंदगी भर रहेगी. द एक्सपीरियंस चेंजेस यू कम्प्लीटली. अभी हम लोग कुछ अचीव करते हैं, बाद में हम टोटली कोई दूसरे इंसान बन जाते हैं जब हम लोग को जो चाहिए था वो मिल जाता है. तो वो आपको पॉजिटिव चेंज भी कर सकती है, नेगेटिवली भी चेंज कर, पर इनके अंदर एक पॉजिटिव चेंज आया, इनके अंदर टोटली चेंज आया. द मैन हु हैड बीन टू द माउंटेंस इज नेवर द सेम अगेन. और ये बोल रहे हैं जो भी जिसने भी अचीव किया है माउंटेन पे पहुंच जाता है वो वैसा का वैसा सेम टू सेम पर्सन कभी भी नहीं रह सकता है. एज आई लुक बैक एट द लाइफ आफ्टर क्लाइंबिंग एवरेस्ट आई कैन नॉट हेल्प रिमार्किंग अबाउट द अदर समिट. अभी दूसरी दूसरी चीज़ माउंटेंस के बारे में बता रहे हैं, द समिट ऑफ माइंड दूसरे माउंटेंस, और एक चीज़ जो उनके अंदर की आत्मा बोल रही है और उनका दिमाग जो था उसके बारे में, नो लेस फॉर्मिडेबल यानी डर पैदा करने वाला, एंड नॉट ईजियर टू क्लाइंब. उनके अंदर की जो जंग थी, उनकी इमोशंस की जो फाइट थी वो टॉप पे पहुंचने वाली, और इमोशनल फाइट इजी नहीं थी. चलो फिजिकली वो माउंटेन पे पहुंच गया लेकिन उससे भी टफ थी खुद के साथ एक जंग लड़ना. दैट इज़ नॉट इवन व्हेन गेटिंग डाउन फ्रॉम द समिट वंस द फिजिकल एक्सॉशन हैज़ गॉन. यानी जब हम लोग फिजिकली, यानी एक इजी टास्क नहीं है कि माउंटेन पे हम लोग चढ़ेंगे तो कितना हम थक जाते हैं, एग्जॉस्ट हो जाते हैं हम लोग, एकदम ही एग्जॉशन जैसे हम लोग ऊपर चढ़ते हैं अपने एग्जॉशन ख़त्म हो जाती है. आई बिगिन आस्किंग माई सेल्फ द क्वेश्चन व्हाई आई हैड क्लाइंब्ड एवरेस्ट. लेकिन उनके अंदर एक क्वेश्चन आता है कि मुझे इच्छा क्यों हुई कि मैं माउंट एवरेस्ट ही क्लाइंब करूँ. व्हाई डिड द एक्ट ऑफ रीचिंग द समिट हैड सच अ होल्ड ऑन माई इमेजिनेशन. यानी मैं ऊपर तक पहुँचूँ ऐसे मेरी सोच क्यों थी, ये मेरी कौन सी कल्पना शक्ति थी जिसकी वजह से मुझे एवरेस्ट भी ही जाना था और मुझे माउंटेन क्लाइंबिंग ही करनी थी.
इट वॉज ऑलरेडी अ थिंग ऑफ द पास्ट, समथिंग डज यस्टरडे. फिर धीरे धीरे अंदर कैसी फीलिंग आने लग जाती है, जैसे हम लोग अचीव कर लेते हैं, जैसे हम लोगों ने माउंट एवरेस्ट क्लाइंब कर लिया. जब हम लोग ने माउंट एवरेस्ट क्लाइंब कर लिया, बाद में अपने अंदर ये फीलिंग आती है अब मैं क्या करूँगा. धीरे धीरे वो अचीवमेंट की फीलिंग, वो खुशी कि मैंने कुछ करके दिखाया, धीरे धीरे कम होती जाती है. वो एक पास्ट बनने लग जाता है. हम लोग जो तुरंत फ्रेश खुशी मिलती है विक्ट्री की, जैसे कोई क्रिकेट में हम लोग गेम खेलते हैं, हम लोग को अगर सपोज वर्ल्ड कप मिलता है तब एक दो दिन के लिए हम लोग बहुत खुश होते हैं कि हमारे कंट्री ने जीता हमारे, धीरे धीरे वो बाद में दूसरी मैचेस खेलते हैं तो धीरे धीरे उसके इफेक्ट भी कम होने लग जाते हैं और धीरे धीरे उसका असर भी बहुत ही कम हो जाता है. वैसी ही बात हो रही है. इट वॉज ऑलरेडी अ थिंग ऑफ द पास्ट, समथिंग डन यस्टरडे. विद एवरी पासिंग डे इट वुड बिकम मोर रिमोट, यानी धीरे धीरे बहुत दूर की सोच हो जाएगी. एंड देन वुड रिमेन, वुड माई मेमरीज फेड स्लोली, या फिर मुझे धीरे धीरे जो भी चीज़ें हैं धीरे धीरे मुझे सब मेरे लाइफ के अंदर फेड होने लग जाएगा, उसका जो इम्प्रेशन था वो धीरे धीरे कम होता जाएगा. ऑल दिस थॉट्स लेड मी टू क्वेश्चन माई सेल्फ एज टू वाई पीपल क्लाइंब माउंटेंस. अभी मैं खुद पूछने लगा, लोग क्यों माउंटेन चढ़ते हैं, माउंटेन चढ़ के उनसे कुछ नई चीज़ तो उन्होंने बनाई नहीं है, जो पुराने माउंटेन से उसी पे चढ़ना है, पर उससे क्या मिलता क्या है. इट इज़ नॉट ईजी टू आंसर दैट क्वेश्चन. ये क्वेश्चन इतना ईजी नहीं है कि लोग क्यों माउंटेंस चढ़ते हैं, उनको माउंटेन चढ़ के क्या खुशी मिलती है. ये बिल्कुल ही डिफ़िकल्ट थिंग है, इतना ईजी नहीं. हर किसी के मन में कुछ और, कभी कभी वो जानते भी नहीं है कि वो क्यों चढ़ रहे हैं. द सिंपलेस्ट आंसर वुड बी एज अदर्स हैव सेड, बिकॉज इट इज़ देयर. क्यों हम सब जाते हैं, हमको भी इच्छा होती है हम भी जाते हैं वहाँ पर माउंट एवरेस्ट रेस के लोग चढ़ रहे हैं. इट प्रेजेंट ग्रेट डिफ़िकल्टीज, और लोग बोलते हैं इतनी ग्रेट डिफ़िकल्टीज को फेस करने में मज़ा आती है. मैन टेक डिलाइट इन ओवरकमिंग ऑब्स्टिकल्स. ऑब्स्टिकल्स यानी बाधाएँ, जो भी बाधाएँ आती है उनको, उसको टैकल करने में लगता है हम लोग बहुत स्ट्रांग है, बहुत मज़ा आती है. द ऑब्स्टिकल्स इन क्लाइंबिंग अ माउंटेन आर फिजिकल. अभी ये जो चीज़ है माउंटेन को चढ़ना, ये एक अपने फिजिकल स्ट्रेंथ का नमूना है. अ क्लाइंब टू अ समिट मीन्स एंड्योरेंस. अगर हमको ऊपर तक पहुंचना है तो एंड्योरेंस यानी कुछ हम लोग को बहुत दुख सहना पड़ता है, बहुत पेन सहने पड़ते हैं. एकदम तो ईजी नहीं है कि हम ऐसे ही चढ़ गए, कोई तकलीफ बीच में नहीं आएंगे. दूसरी चीज़ है परसिस्टेंस, हम लोग कितने दृढ़ हैं, या हमारा विल पावर को चैलेंज करता है. ऐसे ही कोई बड़ा काम सिंपली नहीं होता है, इसके अंदर हमारा विल पावर होना बहुत ही ज़रूरी है. कभी कभी हम लोग बहुत बीमार होते हैं, अपने एग्ज़ाम्स भी नज़दीक होती, कुछ भी करके हम लोग देते हैं, ऐसे नॉर्मली हम लोग खड़े नहीं हो पाते, पर अपने विल पावर पे हम लोग खड़े होकर एग्ज़ाम देते हैं. तो ऐसा ही अपना विल पावर काम करता है, क्योंकि उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हमको बेयर करनी पड़ती है. द डेमोन्स्ट्रेशन ऑफ दिस फिजिकल क्वालिटी इज़ नो डाउट एक्सिलरेटिंग एज इट वॉज फॉर मी नाउ. यानी ये बहुत ही एक्सिलरेटिंग यानी बहुत ही एक्साइटिंग था. जो चीज़ में हम लोग को इंटरेस्ट आता है उसको हम कितने अच्छे से कर सकते हैं. अगर हम लोग को उस चीज़ में इंटरेस्ट नहीं है तो हम उसको अच्छे चीज़ से नहीं कर पाएंगे. आई हैव अ मोर पावरफुल आंसर टू द क्वेश्चन फ्रॉम माई चाइल्डहुड आई हैव बीन अट्रैक्टेड बाई माउंटेन्स. अभी ये रीज़न बता रहे हैं कि जब वो छोटे से बच्चे थे ना, तब से उनको माउंटेन क्लाइंब करना खूब अच्छा लगता था. आई हैड बीन मिजरेबल. मिजरेबल का मतलब है बहुत दुखी थे, लॉस्ट, खोए खोए से, उदास उदास से रहने का. वेन अवे फ्रॉम द माउंटेन्स इन द प्लेन. अब जब प्लेन्स का मतलब होता है जैसे ज़मीन का फ्लैट हिस्सा. अभी हम लोग जो बिल्डिंग वगैरह में, हम लोग बंगलों में रहते हैं, वहाँ पे हिस्सा कैसा होता है, फ्लैट सरफेस होती है, ठीक है. और इनको क्या होता है, जब भी खुशी तभी मिलती थी जब वो माउंटेन में रहते थे. कुछ लोगों को बहुत अच्छा लगता है सीनरी, माउंटेन, ये सब. कोई लोगों को वाटर पसंद है तो वो लोग स्विमिंग करते हैं. तो इनका शौक था बचपन से माउंटेन, बहुत अच्छा लगता था. माउंटेन्स आर नेचर एज इट्स बेस्ट. उनको लगता था माउंटेन नेचर, नेचर का सबसे बेस्ट क्रिएशन है. माउंटेन जैसे कुछ अच्छा सुंदर हो ही नहीं सकता था. देयर ब्यूटी एंड मैजेस्टी. मैजेस्टी यानी कैसे बड़े लगते थे, पावरफुल लगते थे, इम्प्रेसिव लगते थे. वो पोज अ ग्रेट चैलेंज, और चैलेंजिंग लगता था. अरे उनको चढ़ना इतना ईजी नहीं है उन तक पहुँचना. एंड लाइक मैनी आई बिलीव द माउंटेन्स आर अ मीन्स ऑफ कम्युनियन विद गॉड. उनको ऐसे फील होता था कि जैसे हम लोग माउंटेन पे चढ़ते हैं तो उसका मतलब क्या होता है कि हम लोग गॉड के साथ में कॉन्टैक्ट में आ रहे हैं. वंस हैविंग ग्रांटेड दिस द क्वेश्चन रिमेन्स वाई एवरेस्ट. वापस से क्यों एवरेस्ट, बिकॉज इट इज़ द हाईएस्ट. अभी इसका आंसर वो दे रहे हैं, अब मुझे माउंटेन पसंद है पर मुझे कुछ बड़ा अचीव करना है, सबसे टॉप लेवल का माउंटेन जाना है.
और वो है माउंट एवरेस्ट, द माइटीएस्ट, माइटी यानी सबसे बड़ा वाला, वेरी स्ट्रॉन्ग वाला, एंड वॉज डिफाइड, रेजिस्टेड मैनी प्रीवियस अटेम्प्ट्स का मतलब होता है बहुत लोगों ने कोशिश की, बहुत लोगों ने कोशिश की मगर कर नहीं पाए। इट टेक्स द लास्ट आउंस ऑफ वंस एनर्जी, इसके अंदर बहुत शक्ति की ज़रूरत है, हमारे अंदर का जो लास्ट वाला एनर्जी होता है ना, अ ड्रॉप ऑफ एनर्जी भी हम लोग बोल सकते हैं, छोटी से छोटी अमाउंट एनर्जी की जो होती है वो भी हमको यूज़ करनी पड़ती है, हम लोग टोटली ड्रेन आउट हो जाते हैं, सब हमारे अंदर की एनर्जी वॉश आउट हो जाती है। इट इज़ अ ब्रूटल स्ट्रगल, यानी बहुत ही खतरनाक स्ट्रगल होती है विथ रॉक एंड आइस, अभी खाली पत्थर नहीं होते, पत्थर के साथ में जैसे हम लोग ऊपर की तरफ बढ़ते हैं तो बर्फ़ भी होती है, बर्फीली चोटियाँ होती है, पहाड़ होते हैं, बर्फ़ में तो हम लोग चलेंगे तो क्या हो जाएगा, जैसे पानी में चलते हैं हम लोग स्लिप हो जाते हैं। सो नॉट सो ईजी, वंस टेकन अप इट कैन नॉट बी गिवन अप हाफ वे, यानी हम लोग बीच रास्ते में पहुंच गए, बीच रास्ते में चढ़ के हम ये नहीं सोच सकते कि चलो हम लौट जाते, नहीं हमको नहीं जमता, मुझे तो डर लग रहा है, ऊपर से नीचे देखूंगा मैं गिर जाऊंगा, मेरे साथ ये होगा, मेरे साथ वो होगा, हम लोग बहुत सोचने लग जाते हैं, ऐसे हम लोग लौट के नहीं आ सकते हैं। इवन वेन वंस लाइफ इज एट स्टेक द पैसेज बैक इज एज डिफिकल्ट एज द पैसेज ऑनवर्ड्स, यानी इतना ईजी नहीं है वापस लौट के आना। एंड देन वेन द समिट इज क्लाइम देयर इज एक्सिलरेशन, हम लोग को बहुत एक्साइटिंग फील होता है, बहुत बढ़िया लगता है, द जॉय ऑफ हैविंग डन समथिंग, अभी हम लोग के अंदर एक अचीवमेंट आ जाता है, या हम लोगों ने कुछ अचीव कर लिया है, दैट इज़ द फीलिंग ऑफ अचीवमेंट ऑफ डूइंग समथिंग डिफरेंट, जो हमारी कैपेसिटी के बाहर था उसको हमने जीता है, द सेंस ऑफ अ बैटल फॉट एंड वन, हम लोग ने एक जंग जीती है, जंग की थी और जंग हमने जीत भी ली, देन इज़ अ फीलिंग ऑफ विक्ट्री, विक्ट्री जीत का एहसास बहुत ही बढ़िया होता है और उससे हमको खुशी भी मिलती है एंड हैप्पीनेस। ग्लिम्सिंग यानी हम लोग झलक देखते हैं, ग्लिम्सिंग अ पीक इन द डिस्टेंस, यानी दूर से हम लोग देखते हैं एक झलक माउंटेन के टॉप की, आई गेट ट्रांसपोर्टेड टू अनदर वन, मुझे ऐसा एहसास होता है कि मैं इस दुनिया का नहीं किसी और ही दुनिया को बिलोंग करता हूँ। आई एक्सपीरियंस अ चेंज विद इन माई सेल्फ, अभी मेरे अंदर ही एक अजीब सी चेंजेस आई।